नमस्कार, मैं डॉक्टर सुधा रानी वर्मा आयुष शक्ति हेल्थ टिप्स में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको कानों के रोग के विषय में बताऊंगी। कानों की समस्याओं से लोग बहुत परेशान हैं। किसी के कान से पस बह रहा है, किसी के कान में आवाज़ें आ रही हैं या कान के अंदर बहुत खुजली है। तो कान की बहुत सारी समस्याएं हैं जिनसे लोग परेशान होते हैं। तो उसका एक मैं बहुत छोटा सा सॉल्यूशन बताऊंगी। आप पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ध्यान से सुनिएगा। तो कानों में जितनी समस्याएं आती हैं उनके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कानों में किसी तरह का कोई भी संक्रमण होना, कानों से पस बहना और पस से गंदी स्मेल आना, या कानों में दर्द होना, कानों में आवाज़ें आना, सीटी जैसी बजना। तो कान की बहुत सारी परेशानियां हो सकती हैं। तो कान में दर्द होने का एक और भी मुख्य कारण होता है जिसकी तरफ किसी का ध्यान ही नहीं जाता। जब हम चीनी का अधिक सेवन करते हैं तो हमारा जो रक्त है, जो ब्लड है, वो गाढ़ा हो जाता है और जिसकी वजह से भी कान में दर्द होता है और कान में कम सुनाई देने लगता है, कान में आवाज़ें आने लग जाती हैं, कान से पस बहने लग जाता है। अधिक चीनी का जो प्रयोग करते हैं, अधिक चीनी का सेवन करते हैं, उनके कानों से पस बहने लग जाता है, मवाद आने लगती है। वो कई बार संक्रमण के कारण भी होती है और चीनी की अधिकता से भी होती है। तो किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो कान से रिलेटेड, उसके लिए मैं आपको इतना छोटा सा एक हल बता रही हूँ, बहुत छोटा सा उपाय बता रही हूँ जो सभी के घर में मिल जाता है, सभी की किचन में होता है। उसके लिए कहीं बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो सबके घर में प्याज होती है, तो हमें इस प्याज से ही इलाज करना है। तो आप दो तरह की प्याज हैं, वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा करती हैं। जैसे एक डार्क रेड कलर की प्याज होती है, वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा करती है, या जो वाइट कलर की प्याज होती है वो सबसे ज़्यादा फ़ायदा करती है। इनमें सबसे ज़्यादा गुण होते हैं। और जो पिंक कलर की होती है उसमें गुण ज़्यादा नहीं होते, फ़ायदा तो मिलेगा पर कम मिलेगा। लेकिन जो अच्छा फ़ायदा लेना हो तो डार्क रेड कलर की प्याज या वाइट प्याज का सेवन करें। अब इन दोनों में से जो भी प्याज आपके पास हो उसमें से 100 ग्राम रस निकाल लें, चाहे डार्क रेड का और चाहे वाइट प्याज का। 100 ग्राम यानी 1 कप रस निकाल लें और उस 1 कप रस को स्टील के बर्तन में रखें, एल्युमिनियम के बर्तन में बिल्कुल ना रखें। स्टील के बर्तन में रखकर हल्की गैस पर पकाएं, या फिर मिट्टी के बर्तन में रख कर के भी आप पका सकते हैं। अगर आपके पास मिट्टी का बर्तन है तो और भी ज़्यादा अच्छा है। और उसमें 1 ग्राम सेंधा नमक भी साथ में डाल दें। और जब 1/4 कप रस उसमें से जल जाए, यानी 1/4 कप बचे, यानी जो 1 कप रस होता है वो 100 ml होता है, तो आपको उसमें से 25 ml रस जब जल जाए और 75 ml रस जब बचे तो तब आपको गैस बंद कर देनी है। फिर इस रस को बारीक कपड़े से छान लें और कांच की शीशी में रख दें और उसमें 1 ग्राम कपूर भी डाल दें। और कपूर आप देसी कपूर लेकर आएँ, प्योर कपूर लेकर आएँ। जो पूजा में इस्तेमाल करते हैं टिक्की वाला कपूर, वो वाला ना इस्तेमाल करें, शुद्ध कपूर लेकर के आएँ। आयुर्वेद की दुकान से आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप शुद्ध कपूर लेकर आएँ, वही कपूर उसमें डालें। और उसके बाद जब वो ठंडा हो जाए, हल्का सा गर्म रहे, या जब भी आप उसको डालें तो हल्का सा गर्म कर लें पानी में रख के। तो 3-3 बूंद दोनों कानों में दिन में 2 बार डालें। और जब आप 15 दिन तक इस तरह से दिन में 2 बार 3-3 बूंद दोनों कानों में डालेंगे तो आप देखेंगे कि कान की सभी समस्याएं समाप्त हो गई हैं। कानों में पस बह रहा था वो भी बंद हो गया है, कानों में जो आवाज़ आ रही थी उसमें भी फ़र्क आया है। उसके अलावा कानों के अंदर जो दर्द हो रहा था, या कान की किसी भी तरह की दिक्कत है, या संक्रमण था, कुछ भी था, तो कान की सभी समस्याएं प्याज का रस डालने से समाप्त हो जाती हैं। या कानों में खुजली हो रही थी, जो भी कुछ हो रहा था, सब कुछ समाप्त हो जाता है। इसके अलावा कान के आसपास दर्द हो रहा हो, साइनस हो, जुकाम बहुत ज़्यादा हो, जिसकी वजह से कान में बहुत दर्द हो रहा हो, इन्फ्लेमेशन फील हो रहा हो, तो ऐसी स्थिति में प्याज का रस तो डालना ही है। उसको डालने के साथ साथ आप हल्की सी सिकाई भी कर सकते हैं। तो तवे के ऊपर कोई भी कपड़ा रख के, या जैसे भी आप कपड़े को गर्म करके कान के आसपास लगाएंगे तो 2-4 मिनट सिकाई करेंगे तो उसमें और भी जल्दी आराम होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सूजन ख़त्म हो जाएगी, तो जल्दी आराम मिलेगा आपको। इसके अलावा जिनको कान में हर समय आवाज़ें सुनाई देती हो, उनको एक कान की छोटी सी क्रिया बताऊंगी, जो अगर आप उसको करते हैं तो आपके कान में जो हर समय आवाज़ आती है, सीटी जैसी बजती है, या कान में भिन भिन की आवाज़ आती है, या धक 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 की आवाज़ आती है, वो सारी आवाज़ें होना
बंद हो जाएंगी। तो इसके लिए मुंह से श्वास लेना है और नाक को बंद करना है और अपने गाल फुला देने हैं और उसके बाद नाक से हाथ हटाकर श्वास बाहर निकाल देना है। तो अब देखते हैं इसको कैसे करेंगे। इसके लिए मुंह से श्वास लेंगे, तो अभी आपने देखा कि मैंने पहले मुंह से श्वास लिया है और उसके बाद नाक को बंद कर दिया है। नाक को बंद करने के बाद गाल को फुला दिया है। जब हम गालों को फुलाते हैं तो कान में एक डांट जैसी लग जाती है, कान बंद हो जाते हैं और फिर नाक पे से हाथ हटा करके पूरा श्वास नाक से बाहर निकाल दें। तो इस क्रिया को जो मैंने अभी आपको करके दिखाई है, इसको आप रोज़ाना कम से कम जब भी इसको स्टार्ट करें तो कम से कम 5-6 बार इसको दोहराएं, यानी 5-6 बार ज़रूर करें। तो इसको सुबह शाम करेंगे तो कानों की आवाज़ आना बहुत जल्दी बंद होना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा कुछ प्रिकॉशंस भी रखने ज़रूरी होते हैं कि जब कानों में दर्द हो रहा हो या कानों में किसी तरह की परेशानी हो रही हो, संक्रमण हो रहा हो, ऐसी स्थिति में भोजन में हमें नमक और चीनी का इस्तेमाल कम करना चाहिए। तो चीनी कम खानी चाहिए, और चीनी तो वैसे भी कम ही खानी चाहिए, और नमक भी हमें कम ही खाना चाहिए। और भोजन में खट्टी चीज़ों का इस्तेमाल कम करें, भोजन में टमाटर न डालें, नींबू का इस्तेमाल भी कम करें, क्योंकि ये सब करने से गला खराब होता है, कानों में दर्द बढ़ता है। और पानी जब भी पिएं हल्का सा गर्म पिएं, और तला भुना बिल्कुल ना खाएं, चावल ना खाएं, और ठंडा पानी बिल्कुल ना पिएं। और भोजन के साथ 1 गिलास हल्का गर्म पानी ज़रूर पिएं। जब हम भोजन के साथ 1 गिलास हल्का गर्म पानी पीते हैं तो डाइजेशन ठीक रहने लग जाता है, तो आप ज़रूर पिएं। और भोजन के साथ अदरक लहसुन की चटनी भी खाएं और भोजन में कच्चा प्याज खाएं। जब आप इस तरह के प्रिकॉशंस रखेंगे और अपनी डाइट में चेंज करेंगे तो आप देखेंगे कि 10-15 दिनों में ही आपकी कान की सारी समस्याएं धीरे धीरे समाप्त हो गई हैं। और कानों में जो आवाज़ें आती हैं, इसके लिए आपको ये जो क्रिया मैंने बताई है, इसको आप परमानेंट रखें। आपको कभी कोई दवाई नहीं खानी पड़ेगी और आपकी कानों की आवाज़ें आना धीरे धीरे बंद हो जाएंगी। तो मुझे उम्मीद है आज की जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आज की जानकारी आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।